एक नन्ही सी बिल्ली गुब्बारे को देखती है। गुब्बारा धीरे धीरे हिलता है। बिल्ली थोड़ा पीछे हटती है। वो सोचती है, ये क्या है? वो धीरे से अपना पंजा बढ़ाती है, हल्के से गुब्बारे को छूती है। अचानक गुब्बारा ऊपर उड़ जाता है। बिल्ली उछलती है, हैरान हो जाती है। वो बैठ जाती है और गुब्बारे को देखती रहती है। फिर सिर झटकती है, जैसे कह रही हो, अजीब चीज है।